एक छोटे से गांव की ये कहानी है, एक शरारती लड़के की जो मजाक मजाक में झूठ बोलता रहा, लेकिन एक दिन उसका वही झूठ उसके लिए सबसे बड़ा सच बन गया। राजू अपने माँ बाप का इकलौता बेटा था। उसके पिता एक मेहनती किसान थे और माँ घर संभालती थी। जिंदगी सीधी थी, लेकिन राजू थोड़ा अलग था। उसे मजाक करना बहुत पसंद था, खासकर लोगों को डराना। राजू रोज सुबह अपनी गाय को लेकर खेत जाता, उसे घास खिलाता, फिर गाय को बांधकर घर आके माँ के काम में मदद करता था। माँ खाना तैयार कर देने के बाद राजू टिफिन कैरियर में लेकर पापा के खेत में जाता और पापा की मदद करता। काम खत्म करने के बाद पापा के साथ मिलकर खाना खाता हूँ। खेत से लौटकर राजू अपने दोस्तों के साथ खेलने जाता। खेल हो जाने के बाद राजू अपने गाय से मिलने जाता और थोड़ी देर वहां पर बैठता, फिर गाय को लेकर घर लौटता शाम को। एक दिन जब गांव वाले अपने काम में बिजी थे, राजू ने एक प्लान बनाया और जोर से चिल्लाने लगा, बचाओ बचाओ, शेर आ गया, शेर आ गया। उसकी चीख सुनते ही गांव वाले सब काम छोड़कर भाग कर आए, कोई लकड़ी लेके, कोई बेलचा लेके। लेकिन जब वो खेत पर पहुंचे, वहां कोई शेर नहीं था। गांव वाले गुस्से से भर गए। बेटा, ऐसे झूठ बोलना ठीक नहीं होता। मैंने बस मजाक किया था। अगले दिन राजू ने फिर वही किया, फिर से चिल्लाया, टाइगर आ गया, बचाओ। फिर से गांव वाले दौड़ते हुए आए और फिर से वहीं कोई टाइगर नहीं। इस बार लोग और ज्यादा गुस्सा हो गए। कुछ दिन बाद शाम ढल रही थी, आसमान लाल हो रहा था और हवा तेज चल रही थी। राजू अपनी गाय के साथ खेत में था, तभी उसने घास के बीच कुछ हिलता हुआ देखा। उसका दिल तेज धड़कने लगा और फिर एक असली टाइगर सामने आ गया। उसकी आंखों में भूख थी और नजर सीधा राजू और उसकी गाय पर। इस बार राजू सच में डर गया। वो जोर जोर से चिल्लाने लगा, बचाओ बचाओ, इस बार सच में टाइगर आ गया, प्लीज कोई तो बचाओ। उसकी आवाज गांव तक पहुंची। लोगों ने सुना, पर इस बार किसी ने रिएक्ट नहीं किया। अगली सुबह जब राजू घर नहीं लौटा, तब गांव वाले उसे ढूंढने निकले। खेत पर पहुंचते ही सबके पैर थर गए, सबकी आंखों में पछतावा था। जब उसने सच बोला, तब हमने उस पर विश्वास नहीं किया। उधर राजू की पापा भी राजू की बिना जीने की आदत डाल रहे थे। झूठ बोलने वाला इंसान जब सच भी बोलता है तो कोई उस पर विश्वास नहीं करता। वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें फॉर मोर वीडियोस। थैंक्स फॉर वॉचिंग।